नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। न्यूज़ 20 से खास रिपोर्ट में बात करूंगा। दक्षिणी दिल्ली में इसमें बारिश हो रही है और ये दिल्ली के जो हालात हैं मैं आपको दिखा दूं, जानकारी के लिए बता दूं जिस प्रकार से ये जो बारिश का माहौल है ये दिल्ली में गर्माता हुआ नज़र आ रहा है। और बारिश जो है वो ज़बरदस्त तरीके से अभी सुबह सुबह का टाइम है और बारिश हो रही है। खास रिपोर्ट में दिखा दूँ किसी प्रकार से बारिश का जो माहौल है, अब दिल्ली में ठंड बढ़ेगी और दिल्ली में कड़ाके की ठंड पड़ती है। ये भी बता दूँ जिस प्रकार से दिल्ली में एक्वाई का जो स्तर था वो कहीं कहीं बढ़ गया था और उस स्तर को जिस प्रकार से रोकने के लिए सरकार काम कर रही थी। अभी फ़िलहाल मैं रिपोर्ट में दिखा दूं कि बारिश का माहौल है और दिल्ली से मैं खास रिपोर्ट दे रहा हूं। दिल्ली में जो बारिश है इससे ठंड बढ़ेगी और सभी लोग सतर्क हो जाएं और सावधान रहें, क्योंकि जिस प्रकार से बारिश बढ़ेगी तो ठंड बढ़ेगी और दिल्ली में जो है वो टेम्परेचर बढ़ता हुआ दिखाई देगा। और मैं खास रिपोर्ट दिखा दूं जिस प्रकार से ये बारिश का माहौल है, बारिश हो रही है और धुंध का भी माहौल आपको दिखाई दे रहा होगा। और ये जो बारिश है ये बारिश दिल्ली में लाएगी कड़ाके की ठंड। मैं खास रिपोर्ट दे रहा हूँ जिस प्रकार से दिल्ली में बारिश होने से ठंड का स्तर जो है वो बढ़ता हुआ दिखाई देगा और अब पड़ेगी ठंड, कड़ाके की ठंड। दिल्ली से दे रहा हूँ खास रिपोर्ट ऐसी मिलेगी। फिलहाल के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।